बनाने वाले हैं पनीर कुलचे के लिए पनीर का ग्रेटेड मसाला। तो उसके लिए मैं पनीर को ग्रेट कर रही हूँ। पनीर मैंने ग्रेट कर लिया है। मैं उसमें मसाला ऐड कर रही हूँ। इसमें मैं आधी चम्मच मिर्ची डाल रही हूँ, आधी चम्मच नमक, 1 चुटकी काली मिर्ची का पाउडर, थोड़ा सा चाट मसाला, 2 से 3 कटी हुई हरी मिर्च बिल्कुल बारीक चॉप की हुई, 2 छोटी प्याज चॉप की हुई। अब मैं इसे नीट कर लूँगी। प्रॉपर्ली हम इसे मिक्स करेंगे और एक मसाला तैयार कर लेंगे। कुलचे का आटा लगाने के लिए हम 250 ग्राम जो हमारा आटा है मतलब मैदा है उसे हम ले रहे हैं। 250 ग्राम मैदा है, उसे मैं हमारे कंटेनर में डाल रही हूँ। इसमें मैं 1 चम्मच नमक डालूंगी, आधी चम्मच बेकिंग पाउडर, बेकिंग सोडा हमें नहीं डालना है, 1 चम्मच मैं इसमें शक्कर डाल रही हूँ। इन चारों चीज़ों को मिक्स कर देंगे। फिर हमें बिल्कुल ढीला और बिल्कुल स्मूथ सा हमें इसका डो लगाना है, आटा गूंथना है, बिल्कुल ऐसा नीचा बनाना है जिसमें थोड़ा सा वो ऐसा टाइट लूज सा रहे। अब हम इसी आटे को 10 से 15 मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए रख देंगे। इसको रेस्ट पे रखने से पहले हमें आधा चम्मच जो हमारा घी है, अगर आप बटर यूज़ करना चाहें तो बटर यूज़ कर सकते हैं, और मैं घी प्रेफर कर रही हूँ। तो इसके ऊपर हमें घी ऐसे बिल्कुल ऊपर से लगाकर इसे रेस्ट करने के लिए रख देना है। इसको हम ढककर रखेंगे। अब मैं इसे परात में शिफ्ट कर रही हूँ और हम हमारे आटे को लगाएंगे। एग्जैक्टली हमारे जो आटा है उसके ऊपर हम हमारा मैदा डाल रहे हैं और हम इसको अच्छे से गूँथेंगे बिल्कुल सॉफ्ट तरीके से। हमारा मैदे का आटा है वो लग चुका है। इसे हम 5 से 6 मिनट के लिए फिर से रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे। उसके बाद फिर हमारे कुलचे बनाने के लिए रेडी रहेंगे। तो दोस्तों हमारा जो आटा था मैदे का आटा हमने रखा हुआ था 5 से 6 मिनट के लिए, अभी बहुत ही सॉफ्ट हो चुका है। अब हम इसे बिल्कुल हाथों में से 1-2 बार गूंदी देंगे। इस पर हम थोड़ा सा हमारा जो मैदा है उसको स्प्रिंकल करेंगे और हम इसको धीरे धीरे पूरा फैला देंगे थाली में दोनों हाथों से। या तो हम बटर ले सकते हैं या ही हम घी ले सकते हैं। मैं घी को प्रेफर कर रही हूँ। अगर आप चाहते हैं तो आप इसकी जगह पर बटर ले सकते हैं। मैंने आधा चम्मच घी लिया हुआ है और मैं इसको पूरा तरीके से इसके ऊपर ऐसे एक लेयर बना रही हूँ। कुलचे की खासियत होती है कि उसमें लेयर्स होती हैं, तो मैं इसमें बिल्कुल अच्छे से पूरी तरह से इसके ऊपर एक लेयर बना रही हूँ। घी पूरी तरह से प्रॉपर्ली लग चुका है। अब हमें इसके ऊपर हमारा जो मैदा है वो स्प्रिंकल करना है ताकि लेयर्स बन सके। अब हम क्या करेंगे, अब हम इसको साइड से उठाएंगे और ऐसे फोल्ड कर देंगे। 3/4 इधर से उठाएंगे और इसे फोल्ड कर देंगे। अब हम इसे फिर से थोड़ा सा स्ट्रेच करेंगे। हम वापस से आधे चम्मच घी लेंगे और इसकी लेयर बनाएंगे। पतली लेयर बनानी है दोस्तों, हमें ज़्यादा मोटी लेयर नहीं बनानी है। इसके ऊपर हम वापस से हमारा मैदा स्प्रिंकल कर देंगे। मैदा स्प्रिंकल करने का रीज़न है कि इससे लेयर्स बनती हैं और वो बहुत ही शानदार लगती हैं। अब हम इसे 50% फोल्ड कर देंगे। दोस्तों देखिए ये हमारी 6 से 7 लेयर्स भी बन चुकी हैं और जो मेरे हाथों में घी था मैंने इसे वापस लगा दिया। अब इसमें थोड़ा सा घी हम और लगाएंगे आखिरी लेयर के लिए। बिल्कुल जरा सा घी मैं ले रही हूँ और उसके ऊपर लगा रही हूँ। लास्टली फिर मैं उसके ऊपर मैदा हमारा स्प्रिंकल कर रही हूँ। अब हम लास्टली इसको बिल्कुल इसके ऊपर फोल्ड कर देंगे और इनको पैक कर देंगे बिल्कुल लॉक करने के तरीके से। और हम इसको थोड़ा सा एक लेयर बना लेंगे। देखिए दोस्तों हमारा जो ये पूरा आटा है वो पूरा तरीके से फोल्ड हो चुका है। अब हम इसकी लोई बनाएंगे। हम इस आटे की कम से कम 10 से 12 हम इसके कुलचे बना सकते हैं, लेकिन मैं इस आटे के सिर्फ 8 कुलचे बनाऊंगी। जो हमारी लोइयाँ हैं मैंने बना के रख दी है। अब हमें कम से कम 5 से 6 मिनट तक रेस्ट करने के लिए रख देंगे। ये हमने हमारी कुलचे को थोड़ा हाथ से फैला लिया है। हम पनीर कुलचा बनाने वाले हैं। पनीर का जो मैंने मसाला तैयार किया हुआ था उसे मैंने इसमें रख दिया। जिस तरीके से हम पराठे बनाते हैं उस तरह से हम इसको बिल्कुल सील कर देंगे। बिल्कुल सील हो चुका है। अब मैं इसके नीचे मैदा रखूँगी। अब मैंने इसके ऊपर पानी लगा देना है और जिस साइड को हमने पानी लगाया है उसी को हम तवे के ऊपर रखेंगे। उसके ऊपर हम धनिया स्प्रिंकल कर रहे हैं। आप इसकी जगह पे कसूरी मेथी भी ऐड कर सकते हैं। और जो पानी वाला साइड था मैं इसे तवे के ऊपर रखने वाली हूँ। एक बिल्कुल प्यारी सी आवाज़ आएगी और मैं वापस से इसके ऊपर डिज़ाइन बना रही हूँ। हमारा जो कुलचा है बिल्कुल अब इस तरीके से सीख गया है। अब हम इसको थोड़ा मीडियम फ्लेम रखेंगे और हमारे तवे को थोड़ा इस तरीके से डायरेक्ट हीट करना है। हमें बिल्कुल मीडियम आंच रखनी है। हम हमारे कुलचे को इस तरीके से सेकना है प्रॉपर्ली। हमें 1 से 1.5 मिनट लगेगा कुलचे को सेकने में। हमारा कुलचा बिल्कुल तैयार हो चुका है सीखकर। अब हम इसे कोचे से नीचे से निकाल लेंगे। ये कुलचा हमने निकाल
गया, अब हम इसे टेस्ट करेंगे। हम इसके ऊपर घी लगाएंगे और इसके बाद हम इसे बिल्कुल प्यार से इसे क्रश कर देंगे। ये देखिए बहुत ही शानदार लग रहा है हमारा पनीर कुलचा।